अस्सलाम वालेकुम। वेडनेसडे मॉर्निंग सुबह के तकरीबन 7:30 बज रहे हैं। बस अभी सुबह मैं उठा हूँ तो अनएक्सपेक्टेड मैंने जब बाहर देखा तो स्ट्रॉम आया हुआ था। अब इस स्ट्रॉम के अंदर जो है ना वो सुबह सुबह ख़ास तौर पे जब आप निकलते हैं तो देखें वो सामने जो है ना ये पार्किंग लॉट जो है ना ये क्लियर कर रहा है। मशीन आई हुई है स्नो का साफ़ करने की जो होता है तो सुबह सुबह जो है ना ये लोग सब अर्ली मॉर्निंग निकलते हैं, यानी जब स्नो हो रही होती है उस वक्त। लेकिन अभी वेदर की कंडीशन जो है ना बहुत ख़राब है, रोड्स बहुत ख़राब है और इसी कंडीशन में जो है ना फिर आपको जॉब पे निकलना पड़ता है। अगर आपके पास गाड़ी है तो वेल एंड गुड, लेकिन गाड़ी की भी सफाई करनी पड़ती है। और अगर गाड़ी नहीं है तो फिर आपको जो है ना वो बस का वेट करना पड़ता है। बस जो है ना अपनी टाइमिंग पे आती है। लेकिन ओवरऑल ये कि बस विंटर के अंदर जो है ना ये मामला कोई इतना आसान नहीं होते। थोड़ा सा बंदा सुबह सुबह जब देखता है ना कि भाई बाहर बर्फ़ है और जॉब पे जाना है, और ख़ास तौर पर जब आपकी जॉब ऐसी हो जैसे ट्रकिंग है, आउटडोर है, सब आपको रोड पे ड्राइव करना है 10 घंटे 12 घंटे, तो उसमें जो है ना फिर थोड़ा सा बंदा फ्रस्ट्रेटेड होता है। और अगर आपकी ऐसी जॉब है कि आप गाड़ी से जो है ना वेयर हाउस में चले गए, ऑफिस में चले गए, तो फिर वो जो है ना उसमें इतना ज़्यादा मसला नहीं होता है। ये सारा देखें सब लोग अपने जॉब ऑफिस पे जा रहे हैं। चल हम भी निकलेंगे, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।